सबसे पहले ये लड़की अपनी नाभि में थोड़ा पानी भर लेती है और एक पुतले को खड़ा कर देती है। तो अब देखने में ऐसा लग रहा जैसे कोई मछुआरा मछली पकड़ रहा है। इसके बाद ये लड़की अपने घुटने पर थोड़ा शुगर पाउडर डाल लेती है और कुछ पेड़ों को खड़ा करके साथ ही कुछ पुतलों को रख देती है। तो अब देखने में ऐसा लग रहा है जैसे लोग बर्फ पर घूम रहे हैं। लेकिन लास्ट वाला तो आपका दिमाग हिलाकर रख देगा। वो देखने से पहले आप दूध या शराब में से किसे चुनोगे? दूध को चुनने वाले वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा और शराब को चुनने वाले नशेड़ी कृपया वीडियो से दूरी बनाए रखे। इसके बाद ये लड़की एक चश्मा लगा लेती और उस पर थोड़ा पानी मारकर एक पुतले को खड़ा कर दे। तो अब देखने में ऐसा लग रहा जैसे कोई कांच साफ कर रहा है।